लव के चक्कर में पड़ोसी पे ज्यादा मेहनत मत हो जाना, ठीक है? इस वक्त मैं पड़ोसी नहीं बस ऑटो वाला हूँ, जल्दी बच्चों को देखना ले। हमारे ऑटो में सभी काम का सामान रहता है क्या? मेरा ऑटो कोई मामूली ऑटो नहीं है, ये सागर की धन्नोता उड़न खटोला है। इसीलिए पानी, कैंडी, सरदर्द की गोली, खांसी की गोली और थर्मस में गर्मा गर्म चाय भी रखता हूँ। चाहिए तुम्हें? चाय? अगर अदरक वाली है तो ठीक है, घर पे ठीक से पी नहीं पाई। हाँ, अदरक वाली चाय ही है। एक सेकंड। चाय? Oh my God! भाभी, पिएगी? Of course. कब यहाँ ऊपर? Wow.